آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا ایہا الذین آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہوں، کیا کرو؟ استعینوا بالصبر والصلاۃ، تم مدد مانگو ساتھ صبر کی اور نماز کی. آیت 45 میں بھی جو ہے کہا گیا تھا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، لیکن وہاں پر بنی اسرائیل کا ذکر تھا، ان سے کہا گیا تھا کہ واستعینوا بالصبر والصلاۃ. اب یہاں پر تم کو شرف دیا گیا ہے، وہی رسپانسبلٹی تم کو دی گئی ہے، تو تم بھی کیا کرو؟ مدد مانگو صبر اور نماز کے ساتھ. وہاں پر کہا گیا تھا کہ نماز بھاری ہے، اللہ علی الخاشعین. یہاں پر کہا جا رہا ہے ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے. جب اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور کیا چاہیے ہم کو؟ صبر کیا چیز ہے؟ خود کو روکنا، نفس پر قابو پانا، ثابت قدم رہنا، جو اللہ تعالیٰ کو ناپسندیدہ چیزیں ہیں اس سے خود کو روکنا، ایٹ دا ٹائم آف مشکل اینڈ کلامٹی اپنے آپ کو نگیٹو ریاکشن سے روکنا. ایسے صابرین جو اپنے آپ کو ٹیمپٹیشن سے، جو نگیٹو ریاکشن سے روکتے ہیں، ان کے ساتھ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. کیونکہ باقی ساری ہستیاں اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ساتھ ہو جائے تو کسی چیز کی ہم کو کیا فکر؟ سوچئے، کیا میں واقعی ہی صبر کرنے والی ہوں؟ اگر مجھے اللہ تعالیٰ کا ساتھ چاہیے تو صبر پکڑنا ہے. موسٹلی ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ شکر کی کیفیت میں صبر کرتے. ایک ہی گاڑی ہے، ایک ہی گھر ہے، صبر اس پہ کرتے ہیں. ایک ہی جو ہے روبی کا سیٹ ہے، الماس کا ہے، ایک انکٹ ڈائمنڈ کا ہے، لیکن سولیٹیئر بھی ہونا چاہیے تھا، اس پہ ہم صبر کرتے ہیں جہاں پر شکر کرنا ہے. بہنوں، یہ صبر نہیں ہے. آگے آیت نمبر 155 میں آئے گا کہ صبر کن پر کرنا ہے، تو دیکھیے کہ صبر کن چیزوں پہ کرنا ہے. جو زندگی ہم گزار رہے ہیں، جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کرے کم ہے. آگے کی جو آیت ہے
उसमें दीन की राह में जब मुश्किलें आती हैं तो जान भी गंवानी पड़ सकती है। तो जब इंसान की जान चली जाती है दीन के राह में तो उसे क्या कहते हैं? शहीद कहते हैं। शहीद जो है अल्लाह की राह में जो जान देता है अल्लाह का कलमा बुलंद करने के लिए, उसको शहीद कहा जाता है। लेकिन कोई अगर वतन के लिए ऐसे ही जो है अपनी जान गंवा दे तो वो शहीद नहीं होता। खैर, शहादत भी डिफरेंट लेवल्स की होती है, लेकिन यहाँ पर जो बात हो रही है स्पेसिफिकली ईमान वालों की, जो अल्लाह की राह में दीन के लिए अपनी जान गंवा देता है, उसकी बात यहाँ पर हम कर रहे हैं। हदीस के मुताबिक 7 ब्लेसिंग्स जो है शहीद को मिलेगी। नंबर 1, जब उसका खून जमीन पर गिरता है तो उसके तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। नंबर 2, उसे जन्नत में उसकी जगह दिखाई जाती है। 3, कब्र का अजाब नहीं होता। 4, क़यामत के हौलनाकियों से वो महफूज होगा। देन उसे इज्जत का ताज पहनाया जाएगा जिसकी एक रूबी दुनिया और माफिया से बेहतर होगी। देन 72 हूरल ऐन से उसका निकाह होगा और 70 रिश्तेदारों की सिफारिश की इजाजत दी जाएगी। ठीक है, जैसे ही उसका खून जमीन पर गिरता है उसके तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं, उसे जन्नत में उसकी जगह दिखाई जाती है, उसे कब्र का अजाब नहीं होता, कयामत के हौलनाकियों से वो महफूज होगा, उसे इज्जत का ताज पहनाया जाएगा जिसकी एक रूबी दुनिया और माफिया से बेहतर होगी, 72 हूर अल आयन से निकाह होगा और 70 रिश्तेदारों की सिफारिश की इजाजत दी जाएगी। अब ये जो शहीद होते हैं इनकी बरजख की जो जिंदगी होती है, बरजख की जिंदगी हम पहले ले लिए थे, आलम अरवा, आलम बरजख, आलम खल्क। तो अब बरजख की जो जिंदगी होती है, जो शहीद होते हैं उनकी जिंदगी आम लोगों की बरजख की जिंदगी से डिफरेंट होती है। जब अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया इस आयत के बारे में, अब आगे आयत आ गई, मैं पहले आप लोगों को एक्सप्लेन कर रही हूँ कि शहीदों की रूहें, उन्होंने कहा कि शहीदों की रूहें सब्ज यानी ग्रीन परिंदों में होंगी जो अल्लाह ताला के अर्श के नीचे लटकते हुए खंदीलों में होगी। यानी अल्लाह के अर्श के नीचे कुछ शैंडिलियर्स जैसे खंदीले लटक रही हैं, उन में जो है क्या करेंगी ये जो ग्रीन कलर के बर्ड्स होंगे उनके अंदर शहीदों की रूह होगी, वो जन्नत में क्या करेंगे जहां चाहे घूमेंगे फिरेंगे फिर खंदीलों में वापस आएंगे। उनका रब उनसे पूछेगा क्या तुम्हें किसी और चीज की ख्वाहिश है, वो कहेंगे इससे ज्यादा हम और क्या ख्वाहिश करें, हम जन्नत में जहां चाहे घूमते हैं। अल्लाह ताला उनसे फिर सवाल करेंगे 3 दफा सवाल करेंगे। अब जब वो देखेंगे कि अब तो उनको जवाब देना ही है तो वो कहेंगे ए रब हम चाहते हैं कि हमें दुनिया में दोबारा भेजा जाए और हम दोबारा शहीद हो। तो यानी अब आप देखिए कि बरजख की जो लाइफ होती है ये शहीदों की, वो आम लोगों से डिफरेंट होती है। उनको खास इज्जत मिलेगी, शर्फ मिलेगा, वो परिंदों के उसमें होगी और अल्लाह ताला के अर्श के नीचे जो लटकती हुई खंदीले हैं उनमें जो है वो रहेंगी, घूमेंगी फिरेंगी फिर वहां आएंगी। एक और जो है हदीस है इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से, शहीद नदी के किनारे जन्नत की गेट पर सब टेंट यानी ग्रीन टेंट में होंगे और उनको वहां पर रस सुबह और शाम पहुंचाया जाएगा। अब इसको एक्सप्लेन यूं किया गया है कि शहीदों की रूहें घूमेंगी फिरेंगी, कभी जन्नत में कभी रिवर बैंक में यानी नदी के किनारे, और वहां पर जो है वो रस्क दिए जाएंगे। तो अब यहां पर शहीदों के बारे में, क्योंकि अब तुम मुसलमान हुए हो तुमको अपना मिशन पूरा करना है और इसमें तुम्हें अपनी जान भी गंवानी पड़ सकती है। सब्र करने की बात आई ना, नमाज पढ़ो सब्र करो, अल्लाह ताला सब्र करने के साथ है। तो सब्र छोटी छोटी चीज पे नहीं कि मेरे पास बस इतना ही है, एक ही है, ये इतना ही है, नहीं, जान भी गंवानी पड़ सकती है, उसमें भी सब्र करना है। तो वला तकूलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह, और ना तुम कहो वास्ते उसके जो कत्ल कर दिए गए अल्लाह के रास्ते में, जो अल्लाह ताला के रास्ते में कत्ल कर दिए गए उन शहीदों को क्या मत कहो, अमवात, वो मुर्दा है, यानी उनको मुर्दा मत कहो। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनको मुर्दा मत कहो। क्यों?
क्योंकि उनकी बरजख की बहुत ब्लेस्ड और डिफरेंट लाइफ है, जैसे अभी हम इसका जिक्र किए, बल अहया उन, बल्कि वो जिंदा है। कहाँ जिंदा है? बरजख की जिंदगी में। वला किल्ला तशारून, लेकिन तुम नहीं शऊर रखते, लेकिन तुम शऊर नहीं रखते। अब यहाँ पर जिंदा है का मतलब ये नहीं है कि वो लोग मरे ही नहीं, या खबरों में जिंदा का मतलब ये नहीं है। क्यों? सबसे पहले अल्लाह ताला यहाँ पर आयत में खुद क्लियर कर रहे हैं, जिंदा है तुम शऊर नहीं रखते। ये खुद प्रूव करता है कि ऐसी दुनिया में है, यानी बरजख की जिंदगी में, जिसका तुमको शऊर नहीं है, तुम्हारी जिंदगी में नहीं है, वो लोग दूसरे वर्ल्ड में है जहां पर वो रिस्क दिए जाते हैं और बहुत मजे में है, जैसे ये अहादीस इसको एक्सप्लेन करती है। देन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बहुत सारे लोग शहीद हुए, तो उनके माल का और प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्दा लोग या फिर जो गुजर गए उनकी तरह ही किए। अगर वो जिंदा होते दुनिया में तो फिर उनके माल का और प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन वैसे नहीं होता। तो ये आयत खुद भी प्रूव करती है और अहादीस भी प्रूव करते हैं कि वो लोग दुनिया में नहीं बल्कि बरजख की जिंदगी में जिंदा है और उनकी बरजख की लाइफ डिफरेंट है। अब मैं थोड़ी देर पहले की थी कि आजमाइश अल्लाह ताला की होगी और सब्र करना है। तो कहाँ होगी आजमाइश और कहाँ सब्र करना है? अल्लाह ताला कह रहे हैं वलनबलुवन्नकुम, और अलबत्ता हम जरूर आजमाएंगे तुमको। थोड़ी देर पहले बात हुई थी कि टेस्ट होगी, अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश होगी। अल्लाह ताला ने जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आजमाया, बनी इसराइल को आजमाया, आदम अलैहिस्सलाम को आजमाया, हमको भी अल्लाह ताला आजमाएंगे। वलनबलुवन्नकुम, और अलबत्ता हम जरूर आजमाएंगे तुमको। इस्लाम लाए हो, चोजन है, शर्फ मिला है, इन हालात में हम कैसे रिएक्ट करेंगे? सब्र करेंगे या नाशुक्री करेंगे? क्योंकि वश्कुरूली वला तकफुरून, अल्लाह ताला हमको बता दिए। अब सिर्फ बोलने से तो नहीं होगा, फदकुरूनी अदकुरकुर, हम करते हैं या नहीं करते हैं अल्लाह ताला देखेंगे। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन, साथ कुछ चीजों के। अब इन चीजों में से कुछ का जिक्र यहां पर है, मिनल खौफी, खौफ में से। दुश्मन का खौफ हो सकता है, कम्युनल राइट्स हो सकते हैं, जलजला हो सकता है, ईमान की वजह से हमला हो सकता है। वल जुई, और भूख से, हराम नहीं खाना है। मुसलमान होने की वजह से जॉब्स जा सकते हैं, पैसों की कमी हो सकती है, भूख से भी अल्लाह आजमाएंगे। व नक्स मिनल अमवाली, और नुकसान से, लॉस से, मालों में से, लूट मार हो सकता है, बिजनेस जा सकता है, जॉब्स जा सकते हैं। वल अंफुसी, और नफ्सों, अपनों के डेथ्स हो सकते हैं। वस्समरात, और फलों से, बाग जल सकते हैं, खेती नहीं हो सकती। फलों को जो है इस तरह से भी एक्सप्लेन किया गया है कि फल मीन्स फ्रूट, आप मेहनत कर रहे हैं बट यू डोंट गेट द फ्रूट रिजल्ट आउट ऑफ इट, अल्लाहु आलम, बट मोस्ट ऑथेंटिक एंड करेक्ट एक्सप्लेनेशन इज बाहों के फल, बट इस तरह भी एक्सप्लेन किया गया है। आगे अल्लाह कह रहे हैं वबशिर सबिरीन, और खुशखबरी दे दो सब्र करने वालों को। किसकी खुशखबरी? इन्नल्लाह मअ सबिरीन वाली खुशखबरी, इस टेस्ट के बाद। किसके बाद? वलनबलुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वल जुई वनक्सिम मिनल अमवाली वल अंफुसि वस्समरात वबशिर सबिरीन। ये सब्र करने वाले क्या करते हैं? अल्लज़ीना, ये वो लोग हैं, इज़ा असाबतहुम, जब पहुंचती है उनको मुसीबत कोई, अब जो ऊपर मेंशन्ड है वो मुसीबतें या कोई और मुसीबत, क़ालू, वो कहते हैं, कौन? सब्र करने वाले क्या कहते हैं? इन्ना लिल्लाहि, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं, व इन्ना, और बेशक हम, इलैही राजिऊन, उसी की तरफ लौट कर जाने वाले। सब्र करने वाले जो लॉसेस है उन पर रोते नहीं बैठते, स्टिल अल्लाह ताला से कनेक्टेड होते हैं।
अल्लाह ताला हमको बहुत सारी चीज़ों से आजमाते हैं। खौफ, हमला हो सकता है, जलजला हो सकता है। खौफ किसका होता है? फ्यूचर का होता है कि ये तो नहीं हो, वो तो नहीं हो। अब जो इंडियन मुस्लिम्स है, उनका थोड़ी दिन पहले देखिए आप, ये पैंडेमिक से पहले NRCCA इसका खौफ था, निकाल देंगे, जिला वतन कर देंगे, घर से बाहर निकाल देंगे, वतन से बाहर कर देंगे, या फिर पर्दा करेंगे, दाढ़ी रखेंगे तो जॉब नहीं होगा। गैर मुसलमान मुसलमान होने की वजह से किसी भी तरह का नुकसान पहुंचा सकते हैं। बहुत सारे फियर्स होते हैं, नॉट ओनली दीन की वजह से, अदरवाइज दुनिया के भी बहुत सारे फियर्स होते हैं, बच्चों को लेकर, घर को लेकर, फैमिली को लेकर, माल को लेकर, और आजकल कोविड को लेकर। अब कोविड से लेकर बहुत सारे फियर्स कनेक्टेड है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की, जॉब्स की, एडुकेशन की, ट्रैवलिंग की, सेटलिंग प्लान्स, बहुत सारी। ये सारी चीजें अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है। अल्लाह ताला भूख से आजमाएंगे, बीमारी उसमें परहेज और भूख, पैसों की कमी, बारिश नहीं हुई। हम तो फिर भी अर्बन लाइफ हमारी है, जिनकी रूरल लाइफ है, पूछिए उन किसानों से, माल का नुकसान हो सकता है, इन्वेस्टमेंट में लॉसेस हो सकते हैं, जॉब्स जा सकते हैं, कुछ खरीदा उस पर लॉस हो सकता है। नफ्सों से अल्लाह आजमाएंगे। अब आजकल के सिनारियों में एक एक घर में कई कई मौतें हुई है, और यूजुअली इंसान क्या होता है, ये लॉसेस के बाद मायूस हो जाता है। मायूसी भी कुफ्र है। यूजुअली किसी की मौत या लॉस के बाद इंसान इतना गम में डूबा रहता है, इतना गम में डूबा रहता है, संभलता ही नहीं, खौफ में, परेशानी में, डिप्रेशन में चला जाता है। बट मुसलमान का रवैया ऐसा नहीं होता है, क्योंकि उसको पता है कि ये लॉसेस टेम्पररी है, उसको पता है कि दुनिया टेम्पररी है। उसका कंसंट्रेशन होता है, रब को कैसे राजी करूं, मुझे इस सिचुएशन में अल्लाह ताला का क्या हुक्म है, ये सोचता है, नेगेटिव रिएक्शन से बचता है, इमोशंस पे कंट्रोल करता है, अल्लाह ताला की मर्जी के आगे सब्र करता है। ये होता है सब्र। ये सब्र करने वाले क्योंकि जानते हैं कि दुनिया टेम्पररी है, वो कहते हैं इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और बेशक हम उसी की तरफ लौटने वाले हैं। इनके साथ इन्नल्लाह मअस्साबिरीन और वबशिर साबिरीन, क्योंकि मोमिन का दिल दुनिया में अटक कर नहीं रहता है, बल्कि वो आखिरत के लिए काम करता है। तो ऐसे सब्र करने वालों के साथ ना कि इन्नल्लाह मअस्साबिरीन वबशिर साबिरीन, बल्कि उलाइक अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, ये वो लोग हैं जिन पर नवाजिशें हैं, बख्शिशें हैं, दुनिया की भी और आखिरत की। किसकी तरफ से? उनके रब की तरफ से, और रहमत है। और सबसे बेस्ट रहमत क्या है? सबसे बेस्ट रहमत जन्नत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जन्नत को कहा अंति रहमती व उलाइका, और यही लोग हुमुल मुहतदून, वो जो हिदायत पाने वाले हैं। अब आप देखिए, ये वो लोग हैं जो हिदायत पाने वाले हैं। कौन? सब्र करने वाले, सब्र करने वाले। जी बिल्कुल, बाज़ वक्त बाज़ ऐसे लोग होते हैं जो अल्लाह ताला से इन तमाम मुश्किलों के बाद और ज्यादा करीब हो जाते हैं। उलाइका हुमुल मुहतदून। यहां पर एक और चीज, सब्र करने वाले इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहते हैं, ये पढ़ने पर भी बहुत अज्र है। और ये सिर्फ मौत, किसी की मौत पर नहीं पढ़ा जाता, कोई भी नुकसान अगर हो तो फिर पढ़ा जाता है। उम्मे सलमा का एक वाकया है, शॉर्ट में मैं सुनाती हूँ आपको, काफ़ी लंबा है ये। खैर, अब अबू सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हु अपनी ज़िंदगी में क्या किए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ सीख कर आए थे, क्या? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन के बाद अल्लाहुम्मा उजरनी फ़ी मुसीबती वख़लुफ़ ली खैरम मिन्हा,
अल्लाह ताला मुझे इस मुसीबत के ऊपर अज्र अता करे और मुझे इससे बेहतर अता करे। तो अबू सलमा क्या किए थे, आकर उम्मे सलमा को मैं आज आप सल्लम से बहुत एक अच्छी चीज़ सीख कर आया हूँ करके उनको सिखाए। तो जब अबू सलमा का इंतकाल हुआ तो उम्मे सलमा रदी अल्लाह तन्हा जो है ये दुआ पढ़े थे और फिर दिल में सोचे कि अल्लाह ताला जो है मुझे इससे बेहतर और क्या चीज़ है, अबू सलमा से बेहतर और क्या चीज़ अता कर सकते हैं। लेकिन लेटर ऑन उनका जो है निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ, तो फिर उन्होंने जब वो कहा कि मेरी ये दुआ जो है इस तरह कबूल हुई, तो सुभान अल्लाह। तो यहाँ से हमको सब्र के असल मायने पता चलते हैं, सब्र क्या चीज़ है, कैसे टेस्ट हो सकते हैं। हम अच्छा खाकर अच्छा पीकर घरों में मज़े में रहकर कहते हैं कि हम सब्र कर रहे हैं। आगे की जो आयतें हैं उसमें क्या था कि दौरे जाहिलियत में सफ़ा पहाड़ के ऊपर इसाफ नाम का बुत था और मरवा पहाड़ के ऊपर नाइला नाम का एक बुत था। तो बुत परस्त लोग जो है उनको चूमते, किस करते, उनकी इबादत करते। तो इस्लाम के बाद लोग थोड़ा हेजिटेंट थे कि यहाँ तो बुत थे तो सफ़ा और मरवा के बीच सही की जानी चाहिए कि नहीं की जानी चाहिए। और अंसार जो मदीने के लोग थे, इस्लाम से पहले मक्का में एक और जगह थी जहाँ पर उनका बुत मनात था, वो लोग मनात बुत को मानते थे। तो वहाँ से हज का एहराम पहनते और नाइला और इसाफ को क्योंकि वो नहीं मानते तो वहाँ सही नहीं करते थे। तो अब दोनों ग्रुप्स के लिए ये क्लियर किया जा रहा है कि तुम पहले सही नहीं करते थे लेकिन अब तुमको करना है। उम्रे और हज का हिस्सा है कि सफ़ा और मरवा के बीच में चक्कर लगाए और सही करे। और ये किसकी सुन्नत है, जैसे हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम का वाक़या पहले ले चुके जुज़ 1 में, हज़रत हाजरा का की जो है ये सुन्नत है। तो यहाँ पर है इन्ना सफ़ा वल मरवता, बेशक सफ़ा और मरवा मिन शाइरिल्लाह, अल्लाह की निशानियों में से है। यानी हज और उम्रे का जैसे मनासिकना हज के जो है वो तरीक़े सिखाएं, तो हज के तरीक़ों में और हज का और उम्रे का हिस्सा है सफ़ा और मरवा का क्या करना, चक्कर लगाना, सही करना। फमन हज अलबैता, तो जो कोई हज करे घर का यानी खाने काबा का, अव अतमरा या उम्रा करे, फला जुनाहा, तो नहीं कोई गुनाह, अलैही उस पर, अय यतवफ बिहिमा कि वो तवाफ करे उन दोनों का। यानी जो मुसलमान थे वो लोग समझते थे कि मतलब उनके दिल में ये ख्याल आ रहा था कि शायद इनका इनके बीच सही करना गुनाह होगा क्योंकि यहाँ पर बुत थे। तो अल्लाह ताला कह रहे कि नहीं, यहाँ पर तवाफ करना है, उम्रे और हज का ये हिस्सा है और इसके बीच में जो है तवाफ यानी चक्कर लगाने को कहते हैं। तो सही और सही में भी सफ़ा और मरवा के बीच में चक्करें लगाई जाती है ना, तो इनके बीच चक्कर लगाना ये उम्रे और हज का हिस्सा है। फिर इसके अलावा पर वमंग ततवा, और जो कोई खुशी से करे, खैरन कोई भी नेकी, अपार्ट फ्रॉम हज और उम्रे के मनासिक, कोई भी नेकी जब की जाती है, फ़इन्नल्लाहा शाकिरुन अलीम, तो बेशक अल्लाह ताला क़दरदान है, जानने वाला है। अल्लाह ताला की तरफ से जब शुक्र या शाकिर इस ये वर्ड आता है यानी उसका मतलब क़दरदानी का आता है, ठीक है। तो अल्लाह ताला जो भी तुम नेकी करोगे उसको अल्लाह ताला जानने वाले हैं। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना, बेशक जो लोग छुपाते हैं, मा अंजलना, उसे जो नाजिल की हमने, मिनल बय्यिनाती, रोशन निशानियों में से, यानी अल्लाह ताला की आयात, तौरात, इंजील, कुरान, इसमें से जो छिपाते हैं, वल हुदा, और हिदायत में से, मिन बादी मा बय्यिनाहु, बाद उसके जो बयान किया हमने उसको, लिन्नासी, लोगों के लिए, फिल किताबी, किताब में। अब इसके अंदर हर अल्लाह ताला की बात जो अहले किताब छिपाते थे, और यहाँ पर ख़ास तौर से क़िबले की तब्दीली की बात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ के होने की बात। अब देखिए, जो आलिम होता है उसके लिए हर कोई दुआ करता है, जैसे हदीस के मुताबिक आलिम के लिए हर कोई दुआ करता है, यहाँ तक के पानी की मछलियाँ भी। लेकिन अगर वो आलिम अपने इल्म को लोगों से छिपाएगा तो क्या होगा, उलाइक यलअनहुमुल्लाहु, यही वो लोग है, यलअनहुमुल्लाह, लानत करता है उन पर अल्लाह ताला। और लानत क्या चीज़ है हम पहले ले चुके, रहमत से दूरी। व यलअनहुमुल्लाइनून, और लानत करते हैं उन पर लानत करने वाले, फरिश्ते, अल्लाह, अल्लाह की मखलूक, इंसान, सब
लानत करते हैं जो अल्लाह ताला के हक को लोगों से छिपाते हैं। अब हम खुद देखिए कुरान में इन लोगों के ऊपर कितनी लानत कर रहे हैं। तो अल्लाह के बताए हुए हक को लोगों से छिपाना बहुत बड़ा गुनाह है। अगर हो गया है ये इल्लल्लज़ीन ताबू, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने तौबा की, व असलहू, और जिन्होंने इस्लाह की, ईमान लाए, हक को एक्सेप्ट किया, गलती को करेक्ट किया, लोगों के सामने बताया, व बयनू, और बयान किया जो अल्लाह की किताब में है वो बयान किया, फ़ाउलाइका, तो यही वो लोग हैं, अतूबू, में मेहरबान होता हूँ। जैसे जो है अभी आया अल्लाह की तरफ से शुक्र का वर्ड आता है तो अल्लाह ताला हमारे शुक्र को एक्सेप्ट करते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से तौबा इंसान के लिए आता है तो अल्लाह ताला हमारी तौबा को एक्सेप्ट करते हैं। अलैहिम व अना तव्वाबुर रहीम, और मैं बार बार तौबा कबूल करने वाला, बार बार रहम करने वाला हूँ। अभी हम पढ़े फज़कुरूनी अज़कुरकुम, यहाँ पे तौबा करेंगे तो अल्लाह ताला तौबा कबूल करेंगे। इसमें अहले किताब के साथ साथ तमाम डिवियंट सेक्ट्स आते हैं, अहले बिद्दात, या सब लोग जो कुरान की तालीमात को साइड में करकर, कुरान की तालीमात को साइड में करकर ये कहते हैं कि कुरान मत पढ़ो, कुरान नहीं पढ़ सकते। बहुत सारे इवन हमारे माशरे में लोग हैं जो क्या करते हैं, कुरान को साइड में करकर दूसरी किताबों को आगे कर देते हैं, ये पढ़ो वो पढ़ो वो। नहीं, कुरान हक है, उसको नहीं छुपाना है, वो हर एक तक पहुंचना है। अगर ऐसा किया है, कुरान को लोगों से दूर किया है, तो फिर तौबा करना है, फिर इल्लल्लज़ीन ताबू व असलहू व बयनू फाउलाइका तुबु अलैहिम व अना तव्वाबुर रहीम, इन्नल्लज़ीन, बेशक वो लोग, कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, व मातू, और वो मर गए, वहुम कुफ्फारुन, और इस हाल में कि वो काफिर थे, फाउलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन्नासि अजमईन, तो उनके ऊपर लानत है अल्लाह ताला की और फरिश्तों की और लोगों के सब के सब की, यानी सब की तरफ से काफिर जो कुफ्र की हालत में मर जाता है उसके लिए लानत है। तो जिंदगी के साथ साथ मौत कैसी होगी वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। खालिदीन फीहा, हमेशा रहने वाले हैं इसमें, ला युखफ्फफु अनहुमुल अज़ाब, नहीं हल्का किया जाएगा उनसे अज़ाब, वला हुम युंज़रून, और नहीं वो मोहलत दिए जाएंगे। कंटिन्यूसली कोई ब्रेक नहीं होगा, ऐसा अज़ाब होगा। यहाँ पर काफिरों पर लानत आई है, यहूद के ऊपर भी कई दफ़ा लानत आई है। तो जो जब कुरान पढ़ता है इंसान तो क्या होता है, तो फिर ये सोचता है कि मैं शायद किसी पे भी लानत भेज सकती हूँ। तो एक यहाँ पर मैं बात क्लियर करना चाह रही हूँ कि बहुत कॉमन है किसी के ऊपर भी लानत भेजना। तो क्या अगर हमारे ऊपर कोई जुल्म किए, हमको बदनाम किए, झूठी बातें फैलाए, पैसा हड़प लिए, बोहतान लगाए, तो क्या हम किसी के ऊपर लानत या बदुआ कर सकते हैं? लानत क्या चीज़ है? लानत रहमत से दूरी की दुआ करना है। हम कोई स्पेसिफिक इंसान के लिए बदुआ नहीं कर सकते हैं। स्पेसिफिक इंसान के लिए बदुआ करने से अल्लाह ताला ने हमको मना किया है। सूरह आल इमरान आयत नंबर 28 में आता है, लैसा लका मिनल अम्रि शैउन औ यतूबा अलैहिम औ युअज़्ज़िबहुम। अल्लाह ताला चाहे तो किसी को भी माफ़ कर सकते हैं, या अल्लाह ताला चाहे तो किसी को भी अज़ाब दे सकते हैं। तो हमारे लिए ये दुरुस्त नहीं कि हम किसी को भी, किसी के ऊपर भी लानत भेजें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत भी नहीं थी कि वो बुरे वर्ड्स या अल्फाज में किसी को बद्दुआ देते। सही मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, यह दुरुस्त नहीं किसी सच्चे के लिए कि वो लानत करे। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने बदुआ किसी को देने के लिए कहा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुझे रहमत बनाकर भेजा गया है, लानत नहीं। इवन जानवरों पर लानत करने से मना किया गया। एक औरत ऊँट पर लानत कर रही थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे मना किया। एक जगह लानत भेजने वालों की गवाही क़यामत के दिन नहीं ली जाएगी, ये भी आता है। अबू दाऊद की हदीस है, जब कोई बंदा किसी पर लानत करता है तो वह आसमानों पर जाती है, क्या चीज़, लानत, फिर आसमानों के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, फिर वो सीधे दाएं तरफ देखती है, क्या चीज़, लानत, फिर उसे जाने की कोई जगह नहीं मिलती, तो जिस पर लानत की गई आकर वो
अगर वो हकदार है तो उस पर पलटती है या लानत देने वाले पर पहुंच जाती है। तो कितना रिस्की है देखिए कि अगर हम किसी के ऊपर लानत दिए तो वो हकदार है तो पहुंचती है, अदरवाइज देने वाले के ऊपर ही पलट जाती है। तो अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं कि कोई अगर गलत काम किया है तो उसकी इंटेंशन क्या थी, शायद उसके ऊपर प्रेशर था, या मोस्टली जो है हम गुमान या गेस वर्क के ऊपर जो है ये सारी चीजें चलती है। तो अल्लाह ताला माफ करे, तो स्पेसिफिकली किसी एक पर्सन के लिए बदुआ उसका नाम लेकर या उसकी लानत नहीं की जा सकती है। जनरली कुरान में कई जगह मुशरिक, मुफ्सिद या फिर आईब्रोज शेप करने वाले, चोरों के ऊपर, जिना करने वालों के ऊपर लानत है, लेकिन फिर भी स्पेसिफिकली हम ये नहीं कह सकते तुम फुला जिना किए तुम्हारे ऊपर लानत नहीं कह सकते, जनरल जिना करने वालों के ऊपर लानत ऐसे कह सकते हैं। मे भी अल्लाह ताला उनको एग्जेम्प्ट किए या मे भी अल्लाह ताला उनको माफ करे। वह इलाह हुकुम इलाह वाहिद, और इलाह तुम्हारा इलाह एक ही है, कौन है? अल्लाह ताला। ला इलाह इल्ला हुर रहमान रहीम, नहीं कोई इलाह मगर वही है जो निहायत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। अल्लाह ताला के सिवाय कोई और हमारा इलाह है नहीं, कोई और हम पे रहम कर सकता है नहीं कर सकता, तो सिर्फ उसकी इताअत करना है, उसको राजी करने में अपनी जिंदगी लगाना है। अल्लाह ताला इसकी समझ हमको दे और हमारी जिंदगी उसकी रज़ा के लिए निकले, और हम जो है जो जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हमें उम्मत वसत की थी वो पूरे करने की सलाहियत हमको दे। आमीन। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो YouTube पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت